गाइस, आज तक आप लोगों ने चिड़ियाघर में बंद पिंजरे में जानवरों को देखा है, जहां आप लोग बिल्कुल फ्री रहते हैं। लेकिन एक देश ऐसा है जिसने चिड़ियाघर का पूरा डिफिनेशन ही चेंज कर दिया है। यानी चिड़ियाघर में जानवरों को पूरा फ्री छोड़कर वहां आए पर्यटकों को पिंजरे में बंद कर घुमाया जाता है। वह देश का नाम है चीन। फैक्ट नंबर 2, फिनलैंड में हर साल नेशनल स्लीप हेड डे मनाया जाता है। इस दिन हर परिवार में जो देर तक सोया रहता है उसे पानी में फेंक कर उठाया जाता है। इसी तरह के अमेजिंग फैक्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर जरूर करो।